प्रातः स्मरणीय पूज्य पथिक जी महाराज कहते हैं, ये मैं की आवाज आती कहां से, कौन है वहां वाणी है आती जहां से। अरे कुछ तो बता प्यारे, कुछ तो बता प्यारे, गर तुझको पता है। क्या महाराज? मुख बोलता है या तू बोलता है? कौन बोलता है? बता तेरे मुख को कौन खोलता है? दिन भर दुकान में बैठ के तराजू लेके 5 किलो, 3 किलो, 2 किलो, पौने किलो होता है ना वो? हाँ ठीक है, पौने किलो। ये कांटे तराजू जो हाथों में तेरे, अब सोच समझ कर उत्तर दे रे। क्या महाराज? हाथ तौलते हैं, हाथ तौलते हैं या तू तौलता है? मुख बोलता है या तू बोलता है? मनुष्य कहता कि वहीं रुको, मैं आ रहा हूं। तो यहां से वहां कौन जाता है? हाथ? क्या पैर? तो ये क्यों कहते हो कि मैं आ रहा हूं? पैर तुम खुद हो या पैर हैं तुम्हारे? सूझबूझ करके अब समझा दे प्यारे। पैर डोलते हैं, पैर डोलते हैं या तू डोलता है? मुख बोलता है या तू बोलता है? ये जो मैं है ना, ये अभिमान को जन्म देता है। एक व्यक्ति किसी से प्रेम करता था, नित्य उसके घर जाता था। सायंकाल 5 बजे जाकर दरवाजा पीटता था बाहर से। भीतर से आवाज आती थी, कौन है? कहता था मैं हूं। भीतर से केवल एक ही ध्वनि निकलती थी, कौन है? वो कहता था मैं हूं, मैं हूं। गेट खुलता नहीं था। कई दिन हुआ, रोज जाए बजावे, प्रश्न आवे, कौन है? ये कहता था मैं हूं। गेट नहीं खुलता था। एक दिन अपने गुरुजी के पास जाके रोने लगा। गुरुजी बोले आज खुलेगा, आज खुलेगा। लगा कैसे गुरुदेव? भीतर से एक ही प्रश्न आता है, कौन है? मैं कहता हूं मैं हूं, गेट खुलता नहीं है। गुरुजी ने कहा जब प्रश्न आवे कि कौन है, तो आज कहना तुम हो, गेट खुल जाएगा। जहां मैं आ जाता है वहां सब कुछ समाप्त हो जाता है।